কোভিড-19 কে ছড়িয়ে পড়া থেকে যদি রোধ করতে হয় তো আমাদের নিজের বাড়ির ভেতরেই থাকতে হবে। শুধু অত্যন্ত জরুরি কাজের জন্যই বাড়ি থেকে বেরোবেন আর এই মতো অবস্থায় অন্যদের কাছ থেকে কমপক্ষে 1 মিটারের দূরত্ব রাখবেন। নিজের হাত সাবান আর জল দিয়ে নিয়মিতভাবে খুব ভালো করে ধোবেন। যদি কাশি জ্বর বা নিঃশ্বাস নিতে অসুবিধা হয় তো সত্বর স্টেট হেল্পলাইন নম্বর 03 ঘটনা হচ্ছে, আমরা তো খেত মজুর, আমরা চাষে খাটি আর খাই, রোজ খাটি রোজ খাই। আমাদের পশ্চিমবাংলায় যে অবস্থা চলছে এখন, তাতে করে আমাদের ওখানে খাটনিতে আমাদের পেটের অন্ন আমরা যোগাতে পারি না। এবার ওখানে 100 দিনের কাজ দেওয়া হয়েছে, সে 100 দিনের কাজ আমরা পাই না। না পাওয়ার ফলে আমাদের ঘরে বিদেশে আসতে বাধ্য হয়। যেমন ধরুন আমরা কেরালায় এসে পড়ে আছি, এবার কেরালায় ইনকাম করি, সেই টাকা নিয়ে আমার বাড়ির পরিবারদের অন্য যোগাই। কিন্তু আমাদের এমন একটা সময় ছিল এই লকডাউন, আজ রাত 12 বাজে সে পুরে দেশ মে, ধ্যান সে শুনিয়ে, পুরে দেশ মে আজ রাত 12 বাজে সে संपूर्ण देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है। There is no social distancing or protection for these poor daily wage earners and contract workers. This informal sector forms almost 80% of India's workforce. The government failed to factor in such a rush while locking the country for 21 days. Giving just 4 hours of advance notice. देश में जहां भी है वहीं रहे, अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लॉकडाउन 21 दिन का होगा, 3 सप्ताह का होगा। रविवार दिन से दिन बोल लो जो पूरा दिन का बंद था, खूब ভালো কথা। তারপরে হঠাৎ করে বললো 1 সপ্তাহ থাকবে, মেনে নেওয়া হলো যে ঠিক আছে 1 সপ্তাহ দেখে নিই। 1 সপ্তাহ ঘর থেকে নড়তে দেইনি কোথাও, এতে মধ্যে ওই 1 সপ্তাহের মধ্যে দিয়ে 14 দিন এই যে ধাপে ধাপে বাড়াতে থাকলো, আজকে রানিং এ চলছে 2 মাস পার হয়ে গেল বোধ হয়। এই যে হঠাৎ করে ডাক্তার দিয়া, এর প্রতি তো আমাদের ক্ষোভ তো আছেই। এরা তো একটা সময় দিতে পারতো, ডেট দিতে পারতো, তাহলে এত হয়রানি আমাদের হতো হতো না। আজ নরেন্দ্র মোদী যদি সময় দিত যে আমাদের এখানে লকডাউন চলবে, যে রাজ্যের মানুষ আছে নিজের নিজের রাজ্যে ঘুরে যাও, আমরা সেই সময়তেই করে নিয়ে আমরা বার হয়ে চলে যেতে পারতাম, কিন্তু সে সুযোগ সে দিল না। উত্তরাখণ্ড কে নৈনিতাল কে এক গাঁও কে রহনে ওয়ালে হ্যায়, পুরানি দিল্লি কে টাউন হল এলাকে মে ইসি বিল্ডিং মে মজদুরি করতে হ্যায়। লকডাউন কে চলতে সব বন্ধ হ্যায়। মহক বতাতি হ্যায় কি 2 দিন মে বস एक बार ही खाना नसीब होता है। इतने सारे चावल खाए भैया, मैंने अबू की बेटी, कब खाना आएगा, कब खाऊंगी। हम तंदूर का कारीगर है, हम ठीक है, 600 रुपए मिलते हैं तंदूर पे, रोज लेते हैं, रोज खाते हैं, रोज कमाते हैं। लेकिन जब आते कमा के यहीं सोते, यहीं खाते पीते, खत्म हो जाते पैसे, फिर हम जाते हैं। हमारा कोई आधार कार्ड नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। भूख के मारे बीमारी नहीं होगी इन सबको, बताइए आप ये कहाँ पे जाएंगे। सब अलग अलग प्रांत के हैं ना, इनको छत छुपाने की जगह, बारिश आए तो ना सोने की जगह, सब ऐसे ही है बेचारे। और इधर पुलिस मारती है। सरकार तो लॉकडाउन कर दिए तो बस हो गया, किंतु मानुष के ভালোর জন্য করে দিল লকডাউন, ঠিক আছে মানছি, কিন্তু সেটা একবার মানুষ কি খাবে কি করবে সেটা তো একবার চিন্তা ভাবনা করা দরকার ছিল। 3 হফতে মে হামনে কিয়া তৈয়ারি কি, আপনে সিস্টেম কো কিতনা বেহতর কিয়া কি আব ভি লো। दोस्तों आजकल सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में चलने वाली चीज़ है डालगोना कॉफ़ी। जी हाँ दोस्तों, जिसको देखो बस इसी के ऊपर वीडियो बना रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी बना दूँ एक छोटी सी वीडियो। तो डालगोना कॉफ़ी बनाने के लिए हमें चाहिए कॉफ़ी, शुगर एंड हॉट वाटर एंड ऑफ कोर्स मिल्क तो चाहिए। सारे लोग भोजन तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, हम गर्व कर सकते हैं कि हम भारत के लोगों के लिए बलिदान दे रहा है। इसकी भूख व्यक्तिगत नहीं है, सामूहिक बलिदान। यह नजरिया राजनीतिक रूप से सही हो सकता है, मास्टर स्ट्रोक हो सकता है, लेकिन क्या यह नजरिया हो सकता है कि दोपहर के भोजन के लिए लोग सुबह से कतार में खड़े हों?
अनाज और भोजन के लिए नौकरशाही की बनाई तरह तरह की शर्तों से जूझ रहे हैं। एक्चुअली ये बताओ, सुबह से हम लोग भूखे, सुबह से अब ये खाना मिल रहा है आपके सामने, ये दाल चावल है, क्या इस खाना से गुजारा हो जाएंगे, पेट भर जाएंगे? खाने की हो गए परेशानी, चलने की परेशानी हो गई, सोने की परेशानी हो गई, कहूँ खड़ा नहीं रहते हैं, सिपाही लेट मार रहे हैं, सिपाही कह रहे कि एक जगह खड़े रह जाओ, एक जगह इंसान भूखे प्यासे खड़े रह जाएंगे? अपने काम कर ले तो हर एक चीज़ को गुजारा कर लें, खाने से पीने से हर एक चीज़ को गुजारा कर लें, सरकार तो हमें घेर के मेरे मानुष মানে না খেতে পেয়ে মারা যাচ্ছে, তার থেকে সে হেঁটে হেঁটে যেতে যেতেও মারা যাচ্ছে, এরকম হচ্ছে। কিন্তু মানুষ মানুষের কাছে খাবার নেই, কি করবে? মানে থাকা মানে এমন, আমরা সব থেকে কিরায়ে থাকি, মানে মকান ভাড়া নিয়ে থাকি, তো মকান মালিক কিরায় থাকে, ওদের পয়সা নেই, মতলব মানে টাকা দাও, মাসটি গেলে ভাড়া দিতে হবে, যেমন করে শুনছে না, আর যদি না দিতে পারো তাহলে খালি করে চলে যাও, এইরকম মানে বলছে। তাহলে করবোটা যাবে, মানুষ যাবেই বা কোথায়, আর দেবে না রাস্তায়, করবোটা কি? चल के आते हैं फिर उतना ही भगा देते हैं कि जाओ जहाँ से आए वहाँ जाओ, वैसे कि हम इंसानी, हम कोई जानवर वानवर है जो हमें भगा रहे हैं? मालिक ने यहाँ तक कि 5 दिन के पैसे और नहीं दिए जो आ रहे थे, 23 दिन के पैसे दिए, पूरे महीने के पैसे भी नहीं दिए मालिक ने। काम मिल ही नहीं रहा है, काम की तो दिक्कत है ही, प्रॉब्लम तो यही है, क्या करें हम, इसलिए भाग रहे हैं। बस वाले लेके नहीं जा रहे हैं, गाड़ियां मिल नहीं रही, तो परेशानी परेशानी है, क्या करें, पैदल जा रहे हैं। अब मैं यहाँ से नांगलोई से आया हूँ पैदल, अब बताइए तक जाएं करीबन 260 किलोमीटर है, अब देख लो क्या करें, परेशानी क्या कर सकते हैं। अनेक अनेक लोग काज करछे पूरे ठेकेदार अंडरे, और से ठेकेदार लाभ ना पाओयार जन्य सेखान थेके रूम छेड़े रातारातई पालिये जाच्छे, किन्तु एई जे खेत मजूरा खाटते इसके तार का जो 10 छेले खाते एक एक जन 10,000-20,000 कोई टका तार का जो पावना आ चे, किन्तु शेष अब टका कोनो मार दिए चले गए, तार जो ना कोनो आयन नहीं, ये किस भावे तार टका टा दाय कर दिया जावे, किस भावे ताके टका टा पाई दिया जावे, ये सब ठीक छोना। বাড়ির অবস্থা খুব খারাপ, করবো করবো যে আমাদের কাছে নিজেদের কাছে টাকা নেই, তো বাড়িতে টাকাটা পাঠাবো করে, সব আমার যেখানে কাজ করি সেখান থেকে টোটালি ফোন তুলছে না, ফোন সুইচ অফ করে রেখে দিয়েছে, আবার ফোন কোনো সময় তুললেও মানে চালু থাকলেও ফোন তুলছে, তো ডাইরেক্ট বারণ করে দিয়েছে যে টাকা দেবো না এখন, এখন আগে আমরা মানে টাকা পাচ্ছি না, তো তোদের কি করে দেবো এরকম বলছে। তাহলে আমরা তো কোম্পানি থেকেও কোনো হেল্প পাচ্ছি না, সরকার থেকেও কোনো হেল্প পাচ্ছি না। बांद्रा स्टेशन के परिसर में करीब 1,500 मजदूर जमा हो गए और अपने गांव जाने की जिद करने लगे। ये मजदूर आसपास के इलाकों में रहते हैं और बिहार यूपी जाना चाहते थे। पुलिस के अनुसार इन मजदूरों में तालाबंदी के बढ़ने से नाराजगी थी, पुलिस को बल प्रयोग भी करना पड़ा। भूख और गांव जाने की बेचैनी से भरे इन लोगों के बीच भाषण का वो हिस्सा कैसा लगेगा जिसमें प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि ये लोग देश के प्रति अपना कर्तव्य निभा रहे हैं, भारतवर्ष को बचाने के लिए कष्ट। कोरोना महामारी से फैले अंधकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की ओर जाना है। जो इस कोरोना संकट से सबसे ज्यादा प्रभावित है हमारे गरीब भाई बहन, उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निराशा से आशा की तरफ ले जाना। मोर भैया रे, मोई क
बच्चा छोड़ के चल गए दाऊ मर भैया मर भैया रे वही कहाँ छोड़ के दाऊआ। अभी तक उसमें 16 मजदूरों की अनफॉर्चुनेट डेथ हो चुकी है, एक आदमी इंजर्ड। ये लोग जालना से निकले थे, ऐसा जो आदमी अभी बचा है वो इन्होंने ऐसा बताया है, वी आर वेरीफाइंग दैट। और वो बोले कि वो भुसावल जाना चाहते थे, जहाँ से वो ट्रेन पकड़ना चाह रहे थे। हाँ, ये पैदल जा रहे थे और रेलवे पटरी पे वो थोड़ा रेस्ट करने के लिए लेटे थे, उनको नींद लग गई और ये हादसा। Migrant workers are still walking the long journey home, 8 weeks after they suddenly found themselves unemployed and penniless. ये हेल्प लाइन नंबर रखना दीचे 1077 ना कोटो नंबर दीचे वो नंबर फोन को इटिको फोन धर चला कोनो कोनो कोटा है जुगा जो भेजते ना ताछड़ा जे आधा सुनो जे मीडिया ये तो फोन करवा सेकाना वो बेस्ट हो फोन धर चे फोन तो तोल चना फोन अलामना जाना वो की करे अमाद का जो बोलो फॉर्म फिलअप करे ठीक है रकम भावे फॉर्म फिलअप करो फॉर्म फिलअप करा होलो ফলম ফিলাপ করার পর তারপরে বলে মেসেজ আসবে তোমাদের বাড়ি নিয়ে যাওয়ার জন্য, তাও কোনো কিছু হল না। পুলিশ থানায় গেলাম, থানায় গিয়ে আধার কার্ড জিজ্ঞেস করলো, তাও কোনো কেহ নেই। পুলিশ থানায় গিয়ে গিয়ে মোর সাথে আমাদের কোনো কথা নেই, মানে আমরা দেশের কোনো নাগরিকই নাই, গরিব মানুষ বলে আমরা খেটে খাই। সরকারকে আইন মানে আমাদের কাছ থেকে কোনো ইনকাম পায় না নাকি, সেই কারণে আমাদের কোনো ভ্যালু রেজিস্টার নেই। তাহলে যদি আমাদের কাছে ইনকাম যদি পেতে চায় তাহলে কী করতে হবে, আমাদের আর কিছু করার মতন ইয়ে করো, ব্যবস্থা করো, সেইখান থেকে ইনকাম পাবে। ट्रक आया और हाईवे पर खड़े ट्रक को जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में 24 प्रवासी मजदूरों की मौत हो गई, जबकि 36 लोग घायल हो गए, इनमें कईयों की हालत गंभीर है। हादसे के शिकार हुए दोनों ट्रकों में मजदूर थे। रिक्शा में बैठकर वहां से आए हैं राजगढ़ के पास। कल 5 लोग बैठे थे और उनके ऑटो का एक्सीडेंट हो गया। 5 लोगों की हालत में 2 की हालत गंभीर है, 3 थोड़े ठीक हैं और इनको वहां पर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। एक और टेम्पो में भी आ रहे थे, उसको पीछे से ट्रक ने टक्कर मार दी। 378 लोगों की मौत हो चुकी है, 74 ऐसे हैं जो सड़क पर ट्रेन हादसे में और इस तरह से उनकी मौत हुई है, गर्मी लगने से, लू लगने से, ऐसे भी वाकये हुए हैं। Among them, 12-year-old Jamlo Matkami. She worked on chili farms. Not far from her home in this tribal village in central India, she collapsed after walking for 3 days.
বোম্বাই থেকে মহারাষ্ট্র থেকে যে লোকগুলো বাড়ি এলো, এক দফা মরলো 16টা, এক দফা মরলো 24টা, তার পাশাপাশি 6টা আবার মরলো 4টে। তাদের জন্য কি আছে? তাদের জন্য বরাদ্দ হয়েছে 5 লাখ টাকা করে বরাদ্দ, একটা জীবনের বিনিময়ে 5 লাখ টাকা। ওই 5 লাখ টাকায় কি সংসার চলবে সারা জীবন? তাদের প্রত্যেকের ঘরে একটা করে চাকরি দেওয়া হোক, যাতে তারা মাথা উঁচু করে চলতে পারে, খেতে পারে। আজকে আমার দুটো মেয়ে, আমি যদি কোনো রকমের কিছু হয়ে যায় এখানে, আমি যদি মারা যাই, আমার সেই দুটো মেয়ে কি হবে? 5 লাখ টাকা যদি আমাকে দেয়, সেই মেয়ে দুটো কি হবে? তাদের পড়াশোনা করাবো না তাদের বিয়ে দেওয়ার জন্য ব্যবস্থা নেব? गांव में रहते थे, मेरे पापा मजदूर कमाते हैं और रूम में रहते थे, और मेरे पापा का एक्सीडेंट हो गया था तो वहीं हम गए थे। गए तो यही लॉकडाउन हो गया, मेरे पास खाने होने के लिए पैसा उसा नहीं था, तो मेरे पापा को बोले साइकिल से चलिए, तो मेरे पापा मान नहीं रहा था साइकिल से आने के लिए, तभी भी पापा को मना के फिर साइकिल से पापा को लेके आए, और कोई कोई खाना दे दिया तो वही खाते पीते आए। 2 दिन हम लोग भूखले थे तो 2 दिन लोग भूखा थे, या 10 बजे निकल गए हम लोग, और 7 दिन में पहुँच गए। 12-13 किलोमीटर है, कैसे जाएंगे? तो बोला जितने पैदल भी लोग चलते हैं, कभी पैदल चलेंगे, कभी होगा तो साइकिल से चलेंगे। तो बेटा हम वजनदार हैं, फिर भी नहीं ले जा पाओगे, फिर भी कोशिश करें, चलिए देखते हैं। पापा हिम्मत तो कीजिए आप, कम से कम लोगों की भीड़ में निकल जाएंगे। वही लड़की मेरी हिम्मत करके लाई है, कोशिश करके वहाँ से। डू एंकल पंप्स, मूव योर एंकल मेनी टाइम्स, दिस विल स्ट्रेच योर काफ मसल्स एंड इंक्रीज द सर्कुलेशन। Next to that, a rolled towel will keep just under the ankle and push it down for 10 seconds. This will stretch our hamstring muscles. Now that we are in a period of lockdown, it's very important that while we are indoors and... भारत के संस्कार उस आत्मनिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुंबकम है। विश्व एक परिवार। भारत जब आत्मनिर्भरता की बात करता है, देश भर में लेबर रिफॉर्म की दस्तक जो है वो अलग अलग राज्यों से सुनने को मिलने लगी है। उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो यूपी की योगी सरकार ने 3 साल के लिए 3 को छोड़कर बाकी सभी लेबर कानूनों को सस्पेंड कर दिया है। अब यूपी में कारखाने और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हायर एंड फायर की पॉलिसी अपना स्टेट्स बहुत सारे कोऑपरेट कर रहे हैं, सब कोऑपरेट करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। अगर माइग्रेंट्स को ट्रेन्स में बिठा करके सिस्टमैटिक तरीके से, और जहां तक मेरा ज्ञान है रेलवेज ने ये इतने तक बोला है कि 1500 ट्रेन्स आर रेडी, आप एक जगह बोलो वहां 3 घंटे के तुरंत बाद हम ट्रेन्स भेज देंगे। ट्रेन्स में बिठा करके अगर माइग्रेंट्स उनके अपने गांव तक जाना। ये रेलवे जो रोज 3 करोड़ यात्रियों को ढो सकती है, 6,000 ट्रेनें चला सकती है, तो प्रक्रियाएं ऐसे बनाई जा रही हैं कि इन्हें सजा दी जाए। इनको बताया जाए कि आप घर जाना चाहते हैं ना, हम आपको बताते हैं घर जाने की प्रक्रिया क्या है। क्या ये हालत होनी चाहिए? एक महीना हो गया अप्लाई किया था, देखिएगा तो सब किया था, और पुलिस वाला दिया था, हम लोग को ये दिया था। और ट्रेन के लिए टिकट कुछ नहीं मिला? क्या नहीं हुआ सर, हम लोग को उड़ीसा को जाने को कोई परमिशन नहीं देता। और सर यहाँ पर हम लोग पहले पार्लियामेंट थाने गए, वहाँ से बोला कि आप यहाँ से करो कि आप लोग डीएमओ ऑफिस जाओ। वहाँ गए सर तो वहाँ पर कुछ नहीं, ये टिप दी। इसने बताइए सर हमारे पास मोबाइल बोल रहे, मोबाइल पर वेबसाइट पर जाओ, उस पर टिप दे के उसको दिखाओ, मतलब कि कंप्यूटर द्वारा जाओ। तो सर इस समय कंप्यूटर कहाँ खुल रहे हैं सर? वैसे तो हम लोग परेशानी में सर, अभी हम टिप लेके कहाँ कहाँ जाएँ सर? Given the mass exodus of people from Indian cities, the number of buses and trains are just not enough. Similar scenes from across the country. Delhi Center Board से फॉर्म भरा था, फिर भरने के बाद 10-15 दिन के बाद हमारे पास मैसेज आया
मैसेज आने के बाद उसमें लिखा हुआ था कि 15 तारीख को 8:30 छतरपुर आ जाना। तो हम 15 तारीख को आ गए थे 8:30, मगर आज हो गया 18 तारीख का, अभी तक हम यहाँ से नहीं जा पाए। সেই গাড়ি আসবে, গাড়ি দেবে, আধার কার্ড জমা নিচ্ছে, ভোটার কার্ড জমা নিচ্ছে, মানে বাড়ির অ্যাড্রেস নিচ্ছে, সব রকম অ্যাড্রেস নেওয়ার পরেও আমরা কিন্তু এখনো পর্যন্ত বাড়ি যাওয়ার কোনো ব্যবস্থা করতে পারিনি। বলছে 19 তারিখে গাড়ি দেওয়া হবে, এটা আমরা চাটে দেখতে পাচ্ছি, কিন্তু আমাদের কাছে এখনো থানা থেকে কোনো ইনফরমেশন আসেনি। खाना पूरा खराब है, खाने काबिल नहीं है, खाना पूरा जितना भी सवारी थे सब बिक दिया है, खाना देख लीजिए इधर, यही आसनसोल का हाल है, देख रहे सब बिक रहा है खाना, देखिए सब साला ना, ये और बीमारी फैलाएगा। 2 वक्त का खाना भी इन लोगों को नहीं मिला, और यही बड़ी वजह है कि कहीं पे बोतल की लूट हो रही है, कहीं पे खाने की लूट हो रही है। कोई आप अपने मर्जी से नहीं करता, जब भूख आपको सताएगी तो आपको इस तरह की चीज़ें करनी पड़ेंगी, और इसकी तस्वीर ही आती है उसमें, आप कटघरे में उन मजदूरों को खड़े नहीं कर सकते। ये सीधे तौर पे सवाल रेलवे पे उठता है कि अगर आपने कह दिया, पहले से भरोसा दिलाया कि खाना आपकी तरफ से दिया जाएगा, तो 2 वक्त खाने की बात तो यार अंदर जाके टिकट है, देखिए ये टिकट दिया गया है 21/5/2020 को तेलंगाना स्टेट घाटकेसर से मुजफ्फरपुर के लिए, लेकिन इसको मुजफ्फरपुर के बजाय अब ये गाजियाबाद में खड़ी है, और कल से खाना पानी कुछ नहीं दिया गया है। सब कुछ आप लोगों को खाना मिला है ना, देखिए ये पानी भी नहीं है, इसमें न फैन चल रहा है, यात्री लोग परेशान हैं। अरे जाना है सर, हमें बाहर निकलवा दीजिए सर, कैसे निकल के बाहर निकल। मसाला शरीफ में क्या क्या चल रहा है?
दूसरों की गाड़ी में कैसे भर भर के ले जा रहे हैं।